Hi everyone. In the last lecture we discussed about inverse of a function. Now we are discussing about composition of functions. Okay, so two or more functions can be combined together to form a composite function. Composite means combinations of more than two functions is known as composite function. What I am trying to say is, like, say I have a set here, then b, then c. It is occupied with one function, that is f, and this is occupied with a function named g. So when I'm trying to relate between this a and this c, I can say that g of f is a function that is a composite function, because it is a join of these two functions. So this is the combination of these two functions f and g. So this f and g's combination is known as this g of f, and this g of f is composite function. Okay, the output of one function becomes the input of other. Like, see, I have some values here in the set A which will be related to some values of P. Okay, then these values of B are having some relation with the values present in G. Okay, I can draw here also. I have some values in A, some values in B. For A, these were its input and these are the outputs, but for C, this works as input. Okay, so these are the inputs for A, these are the outputs for A, but for C, these are working as the inputs. So the output of one function becomes the input for the other, then we can say that these functions are making a composite function. Let us define a function f from set A to set B as follows. From set A to set B, the function named is f, which is making a relation A to B, that is telling us that A and B are having a relation where the values of B has an image in A. That is, for some A in A and for some B in B, then we can say that FA is equal to B. That means if this B is image, then FA is pre-image of B. As we have studied earlier in our class, then we were studying about one-to-one and onto and into. So we have discussed this property there. So FA is equal to B. That is, for some A in A, for some B in B, we have FA is equal to B. ये हमने पूरा का पूरा प्रूव किया था कि क्यों बोलते हैं हम इसको. ये जो FA होता है, ये जो मतलब ये कोई सपोज बी की ये कुछ बी है, ठीक है. फॉर सम बी इन बी एंड फॉर सम ए इन ए, दैट एफ ए इज इक्वल टू बी, क्योंकि ये एक प्री इमेज है इस बी एलिमेंट की, तो हमेशा ये जो एफ ए होता है वो इक्वल टू बी होता है, ठीक है. ऑल्सो लेट अस हैव अ फंक्शन जी फ्रॉम द सेट बी टू सेट सी. सपोज देर इज़ अ फंक्शन नेम जी to B to C, that is telling us there is a function between B and C. For some A in B and for some C in C, we can say that FA is equal to C by using the same property which we were used in this section. So now we have two values here. Okay, if we combine these two functions, then we get the composite function as follows. ठीक है, what he is trying to say कि अगर हमारे पास जैसे एक फंक्शन ये है बिटवीन टू सेट्स ए एंड बी, एक फंक्शन ये है बिटवीन बी एंड सी, अगर हम इन दो फंक्शंस को क्या कर देते हैं, ज्वाइन कर देते हैं,
तो हमें क्या पता लगेगा, कंबाइन करने से क्या होगा, ये जो एक फंक्शन जो बनेगा इसको हम कॉम्पोजिट फंक्शन बोल देंगे, ठीक है। इस एफ फंक्शन और इस जी फंक्शन को जब हम ज्वाइन करेंगे तो उसको हम क्या बोलेंगे कि ये जो फंक्शन अपटेन होगा उसको करने के बाद उसको हम क्या बोल देंगे, कॉम्पोजिट फंक्शन, ठीक है। आई टोल्ड यू अर्लियर इन दिस सेक्शन एफ जी जी ओ एफ, ओके। सो दिस जिस जी ओ एफ इज टेलिंग अस दैट दीज फंक्शंस आर मेकिंग अ कॉम्पोजिट फंक्शन, जी ओ एफ फ्रॉम ए टू सी, ओके। जी ओ एफ इज एक्चुअली रेड एज जी ऑफ एफ, सो दिस जी इज इनसाइड फंक्शन एंड दिस एफ इज आउटसाइड फंक्शन, दैट इज फॉर सम ए इन ए एंड फॉर सम सी इन सी, वी कैन से दैट एफ ऑफ ए इज इक्वल टू सी, ठीक है। अभी हम यहाँ पे डील किस में कर रहे हैं, फंक्शन में कर रहे हैं, ठीक है। तो ये जो रहेगा जी ऑफ एफ एक्स इज इक्वल टू सी, जैसे हमने पिछले इन्वर्स में किया था, हम इस तरह की स्टेटमेंट्स क्रिएट कर रहे थे, ठीक है, वैसे हमने यहाँ पे भी क्रिएट कर दी जी ऑफ एफ ऑफ एक्स, ठीक है। यही बोल रहा है ना, जी ऑफ एफ मीन्स जी ऑफ एफ ऑफ एक्स, बिकॉज एक्स इज द ऑपरेशन, ठीक है, इज इक्वल टू सी, मतलब ये जो सी की कोई प्री इमेज है वो हमारी यहाँ से ऑब्टेन हो जाएगी, ये इमेज है तो ये उसकी प्री इमेज है, ठीक है। यहाँ पे सपोज हमारे पास एक एग्जांपल है जिसमें हमारे पास सेट है ए बी और सी, ये ए का इस एलिमेंट यहाँ से इसके साथ कनेक्टेड है, मतलब इसकी जो ये जो एलिमेंट है सपोज बी, इसकी प्री इमेज है ये वाली, ठीक है, और इस एलिमेंट की प्री इमेज कहाँ से बन रही है, इस एलिमेंट से, ठीक है, क्योंकि ये जो इसके लिए जो आउटपुट थी वो इसके लिए इनपुट की तरह, इस एलिमेंट के लिए इनपुट की तरह काम कर रही है। सो वी कैन से दैट कि ये जो चीज़ हम बोल रहे थे वो हम यहाँ से प्रूव कर रहे हैं, ठीक है। तो फॉर सम ए इन ए एंड फॉर सम सी इन सी, वी कैन से दैट दिस इज़ द प्री इमेज ऑफ दिस वैल्यू सी, ठीक है। उसी तरह से अगर हम इस एलिमेंट की बात करते हैं, ये एलिमेंट यहाँ से किसके साथ रिलेशन बना रहा है, दिस के साथ, वन टू वन का रिलेशन बन रहा है, ठीक है। दिस वन टू वन रिलेशन इज फर्दर एग्जिबिटेड बाय दिस वन टू वन रिलेशन, वेयर दिस वैल्यू इज एन इमेज ऑफ दिस एलिमेंट विच इज़ द प्री इमेज ऑफ दिस एलिमेंट। सिमिलरली ये जो एलिमेंट है वो बी के लिए एज अ इनपुट काम कर रहा है, और ये वाले जो एलिमेंट है वो इस एलिमेंट के लिए एज अ इनपुट का काम कर रहा है, ठीक है। तो क्या कर रहे हैं कि हर जो सेट है उसके हर एलिमेंट जो है वो एक दूसरे के साथ क्या बना रहे हैं, एक रिलेशन जो है बाइंड कर रहे हैं, ठीक है। और एक जो फंक्शन है, यहाँ पे भी हम बोल सकते हैं कि अगर एक फंक्शन एफ है और एक फंक्शन जी है, तो जब हम इसको यहाँ पे करेंगे तो क्या आ जाएगा, जी ऑफ एफ, ठीक है। तो अभी तक हमने सिर्फ यही पढ़ा था कि अभी तक हमने सो फार क्या देखा है कि कॉम्पोजिट ऑफ फंक्शन देखा है, कि कैसे बना रहे थे हमने वो देखा है, ए टू बी एंड बी टू सी ये हमने हमारे सेट थे, ठीक है। उसके बाद कॉम्पोजिट फंक्शन कैसे दिखता, किस तरह से, इस तरह से जो फंक्शन होगा उसको हम क्या बोलेंगे कि ये कॉम्पोजिट फंक्शन है, ठीक है। फिर हमने इसको यहाँ से क्या कर दिया था, इसकी प्रॉपर्टी को डिफाइन कर दिया था, ठीक है। वी हैव डिस्कस्ड दिस मच, अभी हम आगे थोड़ा देखते हैं। सी दिस एफ ओ जी, मतलब एफ ऑफ जी किसी तरह भी दिया हो सकता है, हो सकता है हमारा जो पहले फंक्शन दिया हो वो एफ ओ, दूसरा फंक्शन जी ओ, पहला जी ओ दूसरा एक्स ओ, किसी भी तरह में हो सकता है, ठीक है। तो ये जो होता है, अगर हमें जिस तरह से कोई जब स्टेटमेंट दी होती है, ये होता है इनसाइड फंक्शन, मतलब सबसे पहले हम इस चीज़ को सॉल्व करेंगे, इसको सॉल्व करने के बाद हम इसके पास जाएंगे, ठीक है। मतलब हमारे पास यहाँ पे जैसे तीन सेट मैं बोल रही हूँ, जैसे मैंने प्रीवियस में बनाया, तीन सेट बनाए थे, ठीक है। यहाँ पे फंक्शन मेरा एफ है, यहाँ पे मेरा फंक्शन जी है, तो ऑब्वियसली बात है ना कि यूज़र के पास तो ये वाली वैल्यू होगी, ठीक है। पहले वो क्या करेगा, इसको सॉल्व करेगा, इसको सॉल्व करने के बाद वो इसकी
थ्रू इसके पास जो है परस्यू कर जाएगा, ठीक है। तो इसको क्या हम बोलेंगे, इनसाइड फंक्शन, बिकॉज इसको हम क्या है सबसे पहले सॉल्व करेंगे, और इसको हम क्या बोलेंगे, आउटसाइड फंक्शन, क्योंकि इसको हम लास्ट में सॉल्व करेंगे, ठीक है। हियर वी हैव सम एग्जांपल्स इन विच वी विल सी आर कॉम्पोजिट फंक्शंस लाइक वी हैव लेट एफ ओ जी एक्स इज इक्वल टू एफ जी ऑफ एक्स, ठीक है। इसमें क्या दिया हुआ है, हमें गिवन है एफ एक्स इज इक्वल टू टू एक्स प्लस थ्री, और जी एक्स हमें गिवन है थ्री एक्स प्लस टू, ठीक है। अभी हम क्या बोल रहे थे, जो जी एक्स है ये वाला जो है ये इनसाइड फंक्शन है, इनसाइड फंक्शन है तो सबसे पहले सॉल्व होगा, ठीक है। उसके बाद हम आउटसाइड फंक्शन पे जो है परस्यू करेंगे, ठीक है। सबसे पहले अगर अज्यूम कर लो, लेट सपोज एक सिर्फ सिंपल सॉल्विंग कर रहे हैं, ठीक है। इसमें हम अज्यूम कर रहे हैं x की वैल्यू एज 1। अगर मैं x की वैल्यू 1 अज्यूम कर लेती हूँ यहाँ पे, ठीक है, तो इट विल बिकम g ऑफ 1, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, 3 इंटू 1 प्लस 2, इट विल गिव मी 5, ठीक है। अब ये जो 5 होगा ये क्या करेगा, ये इस फंक्शन के लिए इनपुट की तरह काम करेगा, ठीक है। अब ये वैल्यू क्या आ गई, यहाँ पे हमने पुट कर दी एफ ऑफ 5, 2 इंटू 5 प्लस 3 इज इक्वल टू 13, ठीक है। दस एफ ओ जी 1 और एफ जी ऑफ 1 विल गिव अस अ वैल्यू ऑफ 13। मतलब इसको सॉल्व करने पे अगर हमने आइडेंटिटी जो है, हमने जो ऑपरेशन की जो वैल्यू जो है एक्स की वैल्यू 1 ली है, तो हमारे पास इसकी जो वैल्यू एफ ओ जी की वैल्यू क्या आ जाएगी, 13, ठीक है। यहाँ पे एक और एग्जांपल सिमिलर ऐसे एग्जांपल एक सॉल्व करते हैं। इसमें क्या है, एफ एक्स इज इक्वल टू 7x माइनस 4 और जी एक्स इज इक्वल टू 3x, ठीक है। ये हमें दिया हुआ है एफ की, एफ का जो है फंक्शन की दिया हुआ है आर टू आर, दैट मीन्स दीज ऑल आर द रियल नंबर्स, ठीक है। जी आर टू आर मीन्स रियल नंबर, ठीक है। मतलब जो जो हमारे सेट्स हैं उनमें जो भी वैल्यूज़ हैं वो सारी की सारी रियल नंबर वैल्यूज़ हैं, ठीक है। अभी हमने जैसे प्रीवियस में सॉल्व किया था, यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। अज्यूम कर लो, दोनों तरह से करेंगे, एक में हम वैल्यू अज्यूम करके चलते हैं और एक में हम वैल्यू अज्यूम नहीं करेंगे, ठीक है। अगर मैं बोलती हूँ एफ ओ जी 5, मतलब एक्स की वैल्यू क्या ले रही मैंने 5, तो सबसे पहले मैं ये वाली वैल्यू सॉल्व करूँगी, एफ जी ओ 5 दैट इज़ दैट वॉज 3x, दैट मीन्स 3 इंटू 5 विल बी इक्वल टू 15, एफ ऑफ 15, ओके। तो एफ ऑफ 15 मतलब ये एफ ऑफ 15, सो आई एम चेंजिंग माई वैल्यू ऑफ एक्स टू 15, विल गेट 7 इंटू 15 माइनस 4, 7 इंटू 15 इज इक्वल टू 105, 105 माइनस 4 विल बी इक्वल टू 101, ठीक है। तो अभी हम जैसे ये बोल रहे थे, दस एफ ओ जी 5 इज इक्वल टू एफ जी ऑफ 15 विच विल बी इक्वल टू 101, इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं। कैसे लिख सकते हैं, एफ ओ जी 5, सॉरी एफ ऑफ जी 5 इज इक्वल टू एफ जी ऑफ 15 इज इक्वल टू 101 और 101, ठीक है। इसमें तो हमने क्या किया कि वैल्यू को पुट करके हमने एक वैल्यू निकाल ली, ठीक है। बट अगर हम उसको किसी एक्स की जो वैल्यू है कि उसको हम ना मेंशन करें तो क्या होगा, एफ ओ जी एक्स, और हम क्या बोल सकते हैं, एफ जी ऑफ एक्स, ठीक है। ये जी ऑफ एक्स की वैल्यू क्या थी, 3x थी, तो हम ये भी बोल सकते हैं दिस इज इक्वल टू एफ 3 ऑफ एक्स, दिस एफ एक्स, एफ एक्स इज इक्वल टू 7x माइनस 4। सो अगर हम x की वैल्यू 3x से शिफ्ट कर दें, ठीक है, वी पुट दिस x वैल्यू एज 3x, देन 7 इंटू 3x माइनस 4, 7 इंटू 3x विल बी इक्वल टू 21x माइनस 4। हाउ वी कैन राइट दिस, एफ ओ जी हम इसमें क्या कर रहे हैं, सिर्फ x की वैल्यू यही पुट कर रहे हैं, इट विल गिव अस f 3 ऑफ x विच इज़ गिविंग अस द वैल्यू ऑफ 21x माइनस 4, ठीक है। ये जो हमने यहाँ पे सॉल्व किए इसको मैंने एक सिंगल स्टेप में यहाँ पे सॉल्व कर दिया, ठीक है। तो दिस इज़ आर कॉम्पोजिट फंक्शन, यहाँ से हमारा कॉम्पोजिट फंक्शन का जो टॉपिक है वो कंप्लीट हो रहा है, ठीक है। व्हाट वी हैव डिस्कस्ड
so far we have discussed what is composite function, that is combination of two functions is composite function. Okay, when value of one function's input output is considered as the other function's input, then we can say that these functions are composite functions. Okay, now we are pursuing towards our next topic, that is pigeonhole principle. What this pigeonhole principle is, like suppose we have three pigeons. Let assume we have three pigeons and we have two box. Okay, we have three pigeons and two box. सबसे पहले मतलब दो box हैं तो scenario किस तरह से होगा, एक box है उसके दो sections में divide है, मतलब ऐसे दो box हैं मेरे पास, ठीक है, और मेरे पास क्या है, three pigeons हैं. So how I can put these three pigeons in these two boxes, ठीक है, like say there is pigeon 1, pigeon 2 and pigeon 3. We are firstly pigeon 1 आया, so we have put it in the box 1. Then pigeon 2 came and we have put it in the box 2. And then we have pigeon 3. So where we can put this pigeon 3, either in this box or in this box, because each and every pigeon should be in that box. So we cannot leave any of the pigeon outside these boxes. So what we can do, we can put two pigeons in one box. As we have three pigeons, there is only one pigeon left behind and we have two boxes. Either pigeon 3 can sit here or pigeon 3 can sit here. Similarly, if I am labeling it as A, B and C, three pigeons, if I am labeling it as A, B and C pigeon, then we can say that A pigeon यहाँ पे है, B pigeon यहाँ पे है, तो C pigeon कहाँ पे आ सकते हैं, या तो यहाँ पे बैठ सकते हैं, यहाँ क्या बैठ सकते हैं, यहाँ पे, ठीक है. So these can be two possibilities in which three pigeons can be put in these two boxes. Number of pigeons is more than, here we are seeing that number of pigeons is more than the size of the box, ठीक है, मतलब हमारे पास pigeons थे three, but the size of box was of two, ठीक है. तो हम क्या कर रहे हैं, हमारे जो pigeons हैं, then one cell will occupy more than one pigeon. यहाँ पे क्या हो रहा है, हमारा एक pigeon जो है वो जो occupation मतलब occupy कर रहा है space जो है, one cell एक से ज़्यादा pigeons को अपने आप में retain कर रहा है, ठीक है. जैसे यहाँ पे दो pigeons हैं और यहाँ पे भी दो pigeons हैं. एक और example देख लो, like say we have six places और six boxes or pigeon holes. Actually these are not known as boxes and places. We named it as pigeon hole. Okay, so we have six pigeon holes. Like see, it can be in either way. If we have six places and we have matlab, or we can say that six pigeon holes and we have 10 pigeons. Okay, so I have P1, P2, P3 up to P10. P1, P2, P3, P4, P5, P6, ठीक है. फर्स्टली P1 केम, सो आई पुट इट इन दिस पिजन होल. फिर पिजन टू आ गया, तो मैंने उसको अपने इस पिजन होल में रख लिया. फिर इस पिजन होल में मैंने P3 को, P4 को, P5 को, P6 को, देन आई एम लेफ्ट बिहाइंड विद माई फोर पिजन्स. ये कहाँ पे बैठ सकते हैं, ये किसी भी प्लेस पे चले जा सकते हैं. इधर P7 यहाँ पे हो सकते हैं, P8, P9, P10, किसी भी अरेंजमेंट में हम क्या कर सकते हैं, पिजन होल में क्या कर सकते हैं, पिजन को बिठा सकते हैं, ठीक है. सो हेयर आई हैव पिजन, मतलब वी कैन से दैट नंबर ऑफ पिजन्स इज मोर देन द सम देन द साइज ऑफ द पिजन होल. सो वन पिजन होल विल ऑक्यूपाई मोर देन वन पिजन, ठीक है. ये हमारा पिजन होल का एक जनरल सिनेरियो प्रिंसिपल है, ठीक है. बाई यूजिंग दिस थिंग हम इसकी एक डेफिनेशन बना सकते हैं. डेफिनेशन क्या बना सकते हैं, If n pigeon holes are occupied, if n pigeon holes are occupied by n plus 1, if n pigeon hole are occupied by n plus 1 or more pigeons, at least one pigeon hole will be occupied by more than one pigeon. अभी हमने अपने previous examples में यही चीज़ देखी थी. सबसे पहले example में हमारे पास two pigeon hole थे और two pigeons थी, ठीक है. We had 2 means n is equal to n's value was 2 and the pigeons were n plus 1, ठीक है. तो फर्स्ट में हमें पता लग रहा था कि एक पिजन होल क्या कर रहा है, एक से ज़्यादा जो पिजन को ऑक्यूपाई कर रहा है. सेकेंड एग्जाम्पल में हमने क्या लिया था कि 6 पिजन होल्स हैं और 10 पिजन्स हैं, मतलब ग्रेटर देन n प्लस 1, ठीक है. तो
ग्रेटर देन एन भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या बोलेंगे कि अगर ग्रेटर देन वन है तो हम हमारे जो स्पेस है पिजन होल, पिजन जो है वो एक एक पिजन होल मोर देन वन पिजन को क्या कर सकता है, ऑक्यूपाई कर सकता है, ठीक है। लाइक सी वी हैव सिक्स प्लेसेस, आई हैव पिजन होल एस सिक्स एंड पिजन सेवन, तो क्या होगा, पिजन वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स तो हम रख लेंगे, बट सेवन्थ पिजन क्या रह जाएगा, लेफ्ट बिहाइंड रह जाएगा। तो वो सेवन्थ पिजन हो पिजन जो है वो इधर कोई भी प्लेस इसमें से क्या कर सकते हैं, ऑक्यूपाई कर सकते हैं, ठीक है। मतलब एन पिजन्स हैं और एन पिजन होल्स हैं एंड द पिजन्स आर एन प्लस वन, ओके। हेयर वी हैव क्वेश्चन ऑफ दिस प्रॉब्लम, इफ सेवन कलर्स आर यूज टू पेंट 50 बाईसाइकिल्स, शो दैट एटलीस्ट 8 ऑफ देम विल बी ऑफ सेम कलर, ठीक है। तो मतलब वो क्या बोल रहे हैं कि हमारे पास सपोज 50 बाईसाइकिल्स हैं, ठीक है, 50 बाईसाइकिल्स हैं और हमारे पास सेवन कलर्स अवेलेबल हैं, ठीक है, सेवन कलर्स से ज़्यादा अवेलेबल नहीं है, लाइक रेड ब्लू ग्रीन एंड सो ऑन, मतलब ऐसे करके हमारे पास सेवन कलर्स हैं और हमारे पास 50 बाईसाइकिल्स हैं, तो हमने क्या करना है, पेंट करना है, ठीक है। देन शो दैट एटलीस्ट 8 ऑफ देम विल बी ऑफ सेम कलर, ठीक है। हमने सबको क्या करना है, डिफरेंट डिफरेंट कलर करना है, ठीक है। पहले सेवन को डिफरेंट कलर कर दिया, फिर सेवन आई, फिर हमने उस सेवन को डिफरेंट कलर कर दिया, फिर सेवन को लिया, फिर डिफरेंट कलर कर दिया, ठीक है। वन टू सेवन रिपीट होंगी वो बाईसाइकिल्स, फिर से उसके बाद वही सेम स्टेप्स जो आइट्रेशन में होने लग जाता है, ठीक है। लेट दिस कलर डिनोट पिजन होल्स, ठीक है, ये जो हमारे कलर्स हैं उसको हम क्या ले लेते हैं, इसको हम पिजन होल कंसीडर कर लेते हैं, ठीक है। और से एम, ठीक है, मैंने पिजन होल्स को क्या कंसीडर कर लिया, पिजन होल्स को मैंने, पिजन होल को मैंने क्या एज्यूम कर लिया, एम कर लिया सपोज, ठीक है। एंड दीज बाईसाइकिल्स आर डिनोटेड एज पिजन्स, ठीक है। कलर्स जो हैं उसको मैंने पिजन होल से डिनोट कर लिया, ठीक है, और पिजन होल को मैंने एम से डिनोट कर लिया। उसी तरह से जो बाईसाइकिल है उसको मैंने पिजन से डिनोट कर लिया और उसको मैंने एन वैल्यू बोल दी, ठीक है। इसमें हमें क्या पता लग रहा है, हमारे पास कलर्स कितने हैं, सेवन है, और बाईसाइकिल्स कितनी हैं, 50 हैं। तो हम क्या देख रहे हैं कि एन, एम इज़ लेस देन एन, ठीक है, एम इज़ लेस देन एन, वही है सेम चीज़, वही है सेम चीज़। मतलब हमने इसको कलर्स को क्या ले लिया, एम ले लिया, और इसको क्या ले लिया, एन। मीन्स एम इज़ लेस देन एन, सेवन इज़ लेस देन 15, ठीक है। तो उसके बाद क्या कर रहे हैं, हम डिवाइड कर रहे हैं, 50 हमारे पास क्या है, बाईसाइकिल डिवाइडेड बाई नंबर ऑफ कलर्स, ठीक है। तो क्या आ जाएंगे, सेवन, तो मतलब सेवन आ जाएगा, इसको डिवाइड करेंगे वट मतलब 49, तो पेंट हो गए, हमारे पास कितना रह गया, एक लेफ्ट रह गया, ठीक है। तो ये जो वन लेफ्ट बिहाइंड रह जाएगा इसको हम क्या बोल देंगे, कि ये जो फिर से मैंने बोला था कि सेवन के बाद क्या है, दोबारा से रिपीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो होगा फिर, मतलब सेम रिपीट होगा सेवन के बाद, मतलब सेवन तो यूनिक सेट्स आ जाएंगे, सेवन ऐसे करके यूनिक सेट आ जाएंगे जिसमें सबके पॉसिबिलिटीज़ हैं, ठीक है, 4, 3। और जो जब नेक्स्ट सेट स्टार्ट होगा, मतलब उसमें जो 50th बाईसाइकिल है उसका फिर से सेम कलर जो इसका होगा, कोई भी इनमें से एक कलर इसका हम पहले कर देंगे, तो दैट मीन्स एटलीस्ट 8 ऑफ देम विल बी हैविंग द सेम कलर, ठीक है। सो हियर वी हैव सम आर नेक्स्ट एग्जांपल, सपोज अ डिपार्टमेंट हैज 13 प्रोफेसर्स, देन शो दैट एटलीस्ट 2 ऑफ देम वर बोर्न इन द सेम मंथ, ठीक है। मतलब हमारे पास पिजन होल्स क्या है, 13 है, जिसको हम एम ले रहे हैं, ठीक है। फैकल्टी कितनी है, 13 है, जिसको हम पिजन्स मान रहे हैं, और उसकी वैल्यू क्या है, इसको हम क्या बोल रहे हैं, एन। मीन्स एम इज़ लेस देन एन, मतलब 10 इज़ लेस देन 13, ओके। सो 12 ने ऑक्यूपाई कर लिया कोई भी एक मंथ, ठीक है। जो 13th फैकल्टी आएगा वो इसमें से कोई एक मंथ जो क्या कर लेगा, ऑक्यूपाई कर लेगा, ठीक है। तो एटलीस्ट 2 ऑफ देम विल बी बोर्न इन द सेम मंथ, ठीक है। सो ये वाली जो हम चेक कर रहे थे, ये भी प्रॉब्लम्स क्या होगी, सॉल्व होगी। सो कोई भी प्रॉब्लम आ जाएगी, हम उसको इसी तरह से पिजन होल प्रिंसिपल बेस्ड हम इसको सॉल्व कर सकते हैं, बाय टेकिंग कोई भी क्वांटिटी, मतलब जो है उसको हम, एक क्वांटिटी को हम पिजन होल कंसीडर करेंगे और एक को हम क्या करेंगे, पिजन्स करेंगे। हमेशा जो प्रॉपर्टी रहनी चाहिए उसकी इस तरह से डिफाइन होनी चाहिए कि एम इज़ लेस देन एन हो, ठीक है। क्योंकि अगर हमारे जो पिजन्स जो हैं वो कम है पिजन होल से, तो कोई इशू ही नहीं है ना। तो इफ़ देर इज़ नो इशू, देन वाई वी आर यूजिंग पिजन होल प्रिंसिपल। पिजन होल प्रिंसिपल वॉज इंट्रोड्यूस बिकॉज ऑफ द दीज इशूज़, वेयर पिजन होल्स वर लेस एंड द पिजन्स वर
मोर. सो इफ इफ द प्रॉब्लम इज लाइंग इन दिस सिचुएशन ओनली देन वी कैन सॉल्व आर प्रॉब्लम बाई यूजिंग पिजन हॉल प्रिंसिपल. सो हेयर वी आर एंडिंग आर लेक्चर विथ कॉम्पोजिट फंक्शन एंड पिजन हॉल प्रिंसिपल. प्लीज स्टूडेंट्स गो थ्रू ईच एंड एवरी टॉपिक ऑफ डिस्क्रीट मैथमेटिक्स एंड प्लीज लेट मी नो इफ यू हैव एनी इशू. थैंक यू सो मच.